Hi, namaste, Tasidile. Today I'll show you high ladder rescue. First, make a figure of 8 at one end of the rope and attach the carabiner to it. Then pass it between the rungs, but remember use at least 2 rungs for better safety. Now pull the rope which is between the rungs and attach it to the carabiner. एक बार फिर से देखिए रोप को कैसे रॉन्ग पे पास करना है और बीच वाला रोप कैसे खींचना है। ऐसे खींच के कैराबिनर पे डाल देना है ऐसे। आफ्टर दैट अटैच द कैराबिनर टू द कैजुअल्टी हार्नेस। देन द पर्सन हु इज स्टैंडिंग एट द फुट ऑफ द लैडर हैव टू सेफली belay the casualty down using other end of the rope. For belay, you can either use rung of the ladder or other belay devices. As you can see over here, we are using rung for belay. This technique is very useful in emergency situation. ये रेस्क्यू सिस्टम बनाने के लिए आप पुल्ली भी यूज़ कर सकते हो। पुल्ली यूज़ करने के लिए पहले आपको एक एंकर बनाना पड़ेगा, जैसे कि यहाँ पे मैंने बनाया है। और बाकी जो सिस्टम है, बाकी जो तरीका है वो सेम है जैसे मैंने पहले बताया। यहाँ पे हम सिर्फ एक एक्स्ट्रा पुली यूज़ करेंगे ताकि फ्रिक्शन जो है वो कम रहे, स्मूथ रहे। थैंक यू फॉर वॉचिंग माई चैनल। प्लीज़ लाइक, सब्सक्राइब एंड शेयर। और अगर आपको ऐसा वीडियो पसंद है तो प्लीज़ कमेंट कीजिए ताकि मैं अच्छा सा वीडियो बना सकूं आपके लिए और माउंटेनियरिंग रेस्क्यू के बारे में आपको सिखा सकूं।